मतलब जिसके प्यार के लिए अपन आज तक जिंदा है वो प्यार मिट जाएगा? जिसका बदला लेने के लिए भटक रहा है वो यहां से हट जाएगा? Yes, slowly she'll become Arun. तू अपने दिमाग में क्यों आ रही है? मैं आ रही हूँ। हाँ, ऐसा लग रहा है कि तू बीच पे है। और क्या लग रहा है? तू क्यों दिख रही है अपन को? क्योंकि मैं अरुण की गर्लफ्रेंड हूँ। तू नहीं दिखेगी। तू नहीं चाहिए अपने को। अपने को चांदनी चाहिए, चांदनी।